देखिए, एक तो स्प्लेंडर BS6 आया हुआ है हमारे पास और इसका इंजन से साउंड आ रहा है, देख रहे हैं। साउंड आ रहा है, क्लच दबाने से साउंड बंद हो जा रहा है। देखिए साउंड बंद हो गया, क्लच दबाएं ना, क्लच दबाएं, साउंड बंद हो गया, क्लच छोड़े, साउंड आ रहा है। लग रहा है कि बैलेंसर का नट इसका खुल गया है, शायद खोलेंगे तभी पता चलेगा। तो इसके लिए सबसे पहले इंजन ऑन ड्रेन करते हैं और क्लच कवर को बाहर निकालते हैं, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है इसमें। पहले किक, फिर इसका सारा पार्ट को खोल लेंगे। लग रहा कि फर्स्ट टाइम खुल रहा है। ये वाला ये लूज़ है ना, छोटा सा मात्र फोल्ड था, ये इसमें सट रहा होगा, ये दाग भी हो गया। ये लॉक नहीं हुआ, नहीं तो लॉक हो जाता है, इसमें थोड़ा सा और बाहर आता है तो इसमें आके फंस जाता है और ये लॉक हो जाता है, गाड़ी चलते चलते लॉक हो जाती है। तो छोटा मोटा फोल्ड के लिए लग रहा था कि बड़ा फोल्ड है, उनको लगा बैलेंसर का नट लूज है, लेकिन ये खुला हुआ था। ठीक है, अभी इसको हम टाइट कर देते हैं, टाइट करके इसका फिटिंग कर देते हैं। कुछ प्रॉब्लम हुआ ही नहीं है। हाँ, इसका सारा बोल्ट टाइट कर दिए और क्लच कवर को लगाते हैं। नुकसान दिली ना फायदा दिली। गाड़ियाँ छोड़ कर दी आवे हम घर से, छोड़ दीजिए, नाश्ता करके छोड़ दीजिए। चलिए इसी में ठीक।
ये इसको फिटिंग कर दिए हैं, है ना, फिटिंग कर दिए। सिर्फ एक 10 नंबर का बोर्ड खुल गया था, इसलिए ये आवाज़ कर रहा था, साउंड कर रहा था। बैलेंसर में सट रहा था, वही आवाज़ कर रहा था, है ना। क्लच दाबने से थोड़ा सा वो फैल जा रहा था, इसलिए आवाज़ नहीं कर रहा था। तो अब इसका हम बोल्ट टाइट करके क्लच कवर वगैरह सारा चीज़ फिटिंग कर दिया। अब इसको स्टार्ट करते हैं, है ना, स्टार्ट करते हैं। हो गया साउंड बंद। बस छोटा सा प्रॉब्लम के चलते इतना साउंड कर रहा था, अब लग रहा था कि इंजन से कोई साउंड नहीं। मुझे तो लगा क्लच में ही कुछ खुला हुआ है। मुझे तो लगा था क्लच में ही कुछ खुला हुआ है, या तो बैलेंसर का नट खुला हुआ है या क्लच का नट खुला हुआ है। तो क्योंकि क्लच का नट खुला हुआ था, जो कि बैलेंसर में टच कर रहा था। बड़ा वाला बैलेंसर रहता है ना तो कब का लॉक हो जाता है। ये छोटा वाला है BS6 वाला, तो नहीं लॉक हुआ, उसमें मार रहा था, रगड़ रहा था, है ना। तो टाइम रहते ये हो गया, नहीं तो बोल्ट इसका मुड़ जाता, फिर हमको बोल्ट दूसरा लगाना पड़ता। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही बाइक से रिलेटेड जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्ते, धन्यवाद, जय हिंद।